दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे सामने ये रोड का काम चल रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि टेक्नोलॉजी में काफ़ी एडवांसमेंट हो चुका है, बट फ्रॉम माय पॉइंट ऑफ व्यू अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम मिस कर रहे हैं। बहुत एक नए तरीके से सोचने की ज़रूरत है एंड वी नीड टू सॉल्व प्रॉब्लम ऑफ पीपल। यहाँ पे देख सकते हैं कई मज़दूर वर्ग के लोग हैं जो कि दिन रात इस रोड पे काम करते हैं और इनके छोटे छोटे बच्चे भी हैं। सो ये काफ़ी गैप है एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। एजुकेशन नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है अभी इनके आगे। कहीं ना कहीं हमको इनकी प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहिए। वी नीड टू थिंक डिफरेंटली because if we not see such kind of people, so the problem will increase. So we need to think differently in terms of technology, in terms of problem solving. So that's from my मुझे लगा, so I'm sharing my thoughts. Please comment your thoughts if you what you think about these people, so you can comment me. Thanks.